जी दोस्तों, आज क्या चल रहा है। आज हम बना रहे हैं ये डिज़ाइन और ये हमारी फ्रंट पट्टी है और इस पर ये जो फर्मा है ऊपर प्रेस करेंगे और मार्किंग करेंगे आसान तरीके से। और ये देखें, पेंसिल के ज़रिए आपने मार्किंग करनी है और ये देखें इस तरह फ्रंट पट्टी पे। और ये देखें, और उसके बाद ये देखें दोनों साइड पे आपने मार्किंग करनी है इस तरह 2 सूत्र छोड़कर सेंटर में। तो ये देखें आसान तरीके से, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। तो ये देखिए, ये हमारा कफ है तो इस पे भी आपने मार्किंग करनी है पहले। ये देखिए, जिस साइड से आपने फोल्ड करना है उसी साइड पे आपने मार्किंग करनी है और आसान तरीके से, इसमें आपने जल्दी नहीं करनी। ये देखिए, आपने मार्किंग करनी है आराम से। और हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना है और कमेंट्स में बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। और ये देखें, और आपने इस तरह दोबारा उसी तरह आपने करना है और 2 सूत्र छोड़कर। ये देखें, वैसे अगर आप 2 सूत्र छोड़कर अगर मार्किंग करें तो बेहतर है। अगर मार्किंग नहीं करें तो आधे पैर की आप सिलाई लगा देना मार्किंग के ऊपर ना। और ये हमारा कॉलर है तो इसकी नोक साइड पे हम मार्किंग करेंगे, जैसे हमने फ्रंट पट्टी पे की है और कफ पे की है वैसे ही कॉलर पे करेंगे। कोई इतना मुश्किल नहीं है और आसान तरीके से आपको गाइड करेंगे इसके बारे में। और ये देखें, आसान तरीके से आपने इस तरह करना है, मार्किंग करनी है। और ये देखें, और सुकून के साथ, इसमें जल्दी नहीं करनी आपने। और ये देखें, कॉलर पे हमने मार्किंग कर दी है। और ये देखें, और उसके बाद आपने 2 सूत्र छोड़कर फिर मार्किंग करनी है आपने। सेंटर में 2 सूत्र होगा और आपने सुकून से मार्किंग करनी, इसमें जल्दी नहीं करनी। और ये देखें, मैं अभी मार्किंग कर रहा हूँ तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। तो ये देखें, तो अभी मैंने मार्किंग कर दी है और उसके बाद आती है बारी मशीन की। अभी सिलाई करते हैं। जैसे ये डब्ल्यू है, आपने उस पर सिलाई करनी है, लेफ़्ट और राइट ऐसे लेकर जाना है आपको। और नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया जा रहा है, इस पर रब्ता करें अगर आपको डिज़ाइन के बारे में समझ नहीं आती। अगर हमारे ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं, ज्वाइन करना चाहते हैं तो वेलकम। तो ये देखें, इस तरह आपने लेफ़्ट और राइट दोनों साइडों पे आपने करना है जहाँ पे हमने मार्किंग की है। तो उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि मैं सेंटर में एक मार्किंग करता हूँ, दूसरी मुझे ना करनी पड़े, तो आप ऐसा किया करेंगे भाई, आधे पैर का दबा देते हुए सिलाई को लेकर जाएं, लेफ़्ट और राइट इस तरह किया करें। और ये देखें, सुकून के साथ आपने काम करना, इसमें जल्दी नहीं करनी। और आपका अगर जल्दी आपने की तो आपका डिज़ाइन ख़राब हो सकता है, क्योंकि इसमें थोड़ी सी ब्रेकी का काम है, इसमें जल्दी का काम नहीं है, इसमें थोड़ा सी मेहनत करनी पड़ती है। तो ये देखें, लेफ़्ट और राइट दोनों साइडों पे। और उसके बाद ये फ्रंट पट्टी है और ये देखें, और उसके बाद हम दोबारा उसी पे सिलाई करते हैं फ्रंट पट्टी पे। पहले हमने सिलाई की है, फिर दोबारा करेंगे उसी पे, क्योंकि काफ़ी बड़ा टांग हो जाएगा। हम डबल धागा नहीं चला रहे, सिंगल है, डबल धागा नहीं है, सिंगल है, सॉरी। तो ये देखें, और उसके बाद ये देखें, सुकून से आपने काम करना, इसमें जल्दी नहीं करनी। और इंशाल्लाह अच्छी वीडियो और भी आएंगी अगर आप दोस्तों ने मुझे सपोर्ट किया तो। अगर ना भी सपोर्ट करें तो इंशाल्लाह वीडियो आएगी। और उसके बाद दोनों से, ये हमारा काफ़ा है तो इस तरह आपने करना है, इस पे भी लेफ़्ट और राइट दोनों साइड पे सुकून के साथ आपने काम करना है। और इंशाल्लाह आपको मेरे डिज़ाइनिंग की और मेरी बात करने की समझ ज़रूर आएगी। इंशाल्लाह मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा इसके बारे में। ये देखें, लेफ़्ट और राइट। और उसके बाद आप ऐसे किया करें, सुकून के साथ चलाया करें, इसमें जल्दी ना किया करें। ये देखें, और ये हमारा काफ़ा है, इस पे भी डबल धागा चलाएंगे। डबल धागा तो नहीं है वैसे हम, और इस पे हम डबल सिलाई करेंगे। ये देखें, सुकून के साथ आपने काम करना, इसमें जल्दी नहीं करनी। और ये देखें, ये डबल धागे चलाने का ये फ़ायदा है, हमारा काफ़ी हेल्दी हो जाएगा चुड़ाई में काफ़ी। और उसके बाद हम टांग के लगाने में इसमें कोई तकलीफ़ नहीं होगी आसान तरीके के साथ। और ये हमारा कॉलर है
और कॉलर पे भी वैसे चलाएंगे, लेफ्ट और राइट दोनों साइडों पे। और ये देखें आसान तरीके से और सुकून के साथ आपने काम करना, इसमें जल्दी नहीं करनी। अगर आपने जल्दी की तो आगे पीछे भी सिलाई जा सकती है। और ये देखें तो सुकून के साथ आपने काम करना। इंशाल्लाह अच्छी वीडियो और भी आएंगी, तो इंशाल्लाह ये देखें सुकून के साथ आपने काम करना है। उसके बाद आपने फिर वैसी सिलाई लगानी है जो हमने दूसरी मार्किंग की है। अगर आप दूसरी मार्किंग नहीं करते तो आप ऐसा किया करें कि आधे पैर का दबा लेते हुए सिलाई को लेकर जाया करें, उसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। और ये देखें सुकून के साथ आपने काम करना है और अच्छे तरीके से सफाई के साथ, और इंशाल्लाह अच्छी वीडियो और भी आएंगी। और ये देखें सुकून के साथ आपने काम करना है, लेफ्ट और राइट दोनों साइडों पे लेकर जाना है। और ये देखें निकाल देनी है और उसके बाद दोबारा वैसे सिलाई करनी है, ऊपर डबल सिलाई करनी है ऊपर 2 बार। तो ये देखें सुकून के साथ आप काम करना है और जल्दी नहीं करनी। इंशाल्लाह आपको अच्छे तरीके से गाइड करेंगे। और ये देखें तो असल में मैंने 4 महीने इसीलिए वीडियो अपलोड नहीं की क्योंकि मेरे वालिद साहब फौत हो गए, उसकी वजह से बस थोड़ी सी मसरूफियात होगी। इंशाल्लाह दोबारा वैसे मैं अपनी रूटीन में आना चाहता हूँ, अभी आ रहा हूँ, तो इंशाल्लाह दोबारा भी वीडियो आएंगी। और ये देखें और उसके बाद बारी आती है, ये देखें कफ और फ्रंट पट्टी सब कुछ बन गया। और उसके बाद आपने सुई में एक धागा डालना है और उसके बाद आपने उधर से गुजारना है और उधर से निकाल देना है धागे की। जैसे ये देखो ना मैं भी कर रहा हूँ, ये देखें जैसे हमारी सिलाई है वैसे आपने इस तरह करना है कि उससे ना ये देखें इस तरह आपने टांगे उठा लेने हैं और ऊपर से नीचे से इस तरह घुसाना है और ऊपर से निकाल लेना है। ये देखें सुकून के साथ जैसे वो सिलाई है उसके सेंटर में। और ये देखें सुकून के साथ आपने काम करना है, इसमें जल्दी बिल्कुल नहीं करनी। अगर आपने जल्दी की तो आपका डिज़ाइन खराब हो सकता है। जैसे हमारी टांकी है उसमें गुजारना है, ये नहीं कि 1 2 3 छोड़ देना और आगे आगे चले जाना है, इस नहीं करना। जैसे टांकी है वैसे ही आपने काम करना है, जितने बड़े टांकी है उसमें आपने सुई गुजारनी है। और ये देखें कितनी उसकी चाल है, ऐसा समझिए जैसे उसकी चाल है, जितना उसका टांका है बड़ा वैसे ही आपने करना है। ये देखें एक साइड बन चुकी है और दूसरी साइड अभी मैं बना रहा हूँ। और थोड़ी सी आपने लुक देनी है सेंटर में, जो हमने 2 सूत्र छोड़ा है उसमें आपने जैसे हम चावल टांका निकालते हैं वैसे भी आप निकाल दें तो खूबसूरत लगेगा। लेकिन अगर आप वैसा नहीं करते तो थोड़ा थोड़ा सा अपना वैसा बना दें, चावल टांका वैसे बना दें, कुछ भी बना दें। ये देखें चावल टांका बेहतर रहेगा, चांपा कर दें सेंटर में, वो बेहतर रहेगा। आप कंट्रास्ट जो भी करें, तो मुझे अच्छा लगा तो मैंने ये बना दिया। और ये रहा हमारा पीस। और दें अरशद कलेक्शन को इजाज़त, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम।